एक समय था जब आसमान में इतने पक्षी उड़ते थे कि सूरज की रोशनी भी रुक जाती थी। इनका नाम था पैसेंजर पिजन। अरबों की संख्या में थे ये, और इन पर पहले केवल जरूरत भर का शिकार होता था। सीन 2, विनाश और अंत। फिर आया लालच का दौर। सस्ते मांस के लिए इनका बेहिसाब शिकार हुआ। जंगल कटे, बसेरे उजड़े, और धीरे धीरे पूरी प्रजाति खत्म हो गई। 1900 में आखिरी जंगली कबूतर मारा गया। 1914 में माथा नाम की आखिरी पैसेंजर पिजन ने एक पिंजरे में दम तोड़ दिया। एक जमाना था जब ये धरती पर सबसे ज्यादा पाए जाने वाले पक्षी थे, और आज पूरी तरह से मिट चुके हैं। ये कहानी है मानव लालच से हुई एक दुखद समाप्ति की। अगर आपको इस पक्षी की सच्ची कहानी दिल को छू गई हो, तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।